So my dear students, let me today start with the De Morgan's theorem. Till now I have completed Boolean algebra. I have also completed I have also discussed number systems. So today let me discuss this De Morgan's theorem. So De Morgan's theorem, see here, break the line and change the sign. Suppose this is a Boolean expression ABC. Bar means complement. So when you write De Morgan's, when you apply De Morgan's theorem, you can write this ABC whole bar equal to A bar plus B bar plus C bar. See what I did, I have broken the line and I have changed the sign, right? Right. For example, if I write A B C bar, A B C bar, right? What is the sign between A and B? It's a multiplication sign. What is the sign between B and C? It is again multiplication sign. Now by the use of De Morgan's theorem, I can write this A bar, right, plus this multiplication sign will be converted into plus sign, addition sign, plus B bar. Again this multiplication sign will be converted into C bar, plus and plus sign, and this C bar. So what I did, I have broken the line and I have changed the sign. Changing the sign, what is the meaning? Convert this dot into plus sign, right? Okay. And once you broke the line, it will be A bar plus B bar plus C bar, right? Take another example, A plus B plus C bar, whole bar, right? This is whole bar. So when you apply De Morgan's theorem, we can write A bar, right, dot B bar dot C bar, like this you can write. Am I clear? Similarly, there is an expression like AB bar, right? Then according to De Morgan's theorem, by the use of De Morgan's theorem, you can write A bar plus B bar. Similarly, suppose for example it is A plus B plus C bar plus D, right? A plus B plus C plus D whole bar. Then by the use of De Morgan's theorem, you can write A bar dot B bar dot C bar dot D bar, right? Similarly, if there is another expression like this A B C D whole bar, it is a four variable function, then by the use of De Morgan's theorem, you can write A bar plus B bar plus C bar plus D bar. That means break the line and change the sign. That means multiplication sign will be converted to plus sign. Again this multiplication sign will be converted into plus sign. Again this multiplication sign will be converted into plus sign. That means you change the sign and break the line. Similarly, look here, A plus B plus C plus D whole bar, that means break the line and change the sign. This plus sign will be converted into multiplication sign. Likewise, this plus sign will be converted to multiplication sign. This plus sign will again be converted into multiplication sign. So break the line and change the sign. This is called the De Morgan's theorem, right? He can ask you problems in either of these nine ways in examination. He can ask you to calculate the minimized expression of any given Boolean function, right? That I have already covered in the earlier lectures. Just look my videos. So second problem can be based on sum of product expression. He can ask you to calculate minimal expression or canonical forms. Third kind of problem may be asked on product of sum, right? I will discuss. Fourth type of problem can be asked in form of truth table. That means he can give you truth table and he can ask you to write a Boolean expression for that. Fifth problem can be asked in form of dual. That means he can ask you to calculate the dual of the given function, right? So I will discuss these one by one. Sixth problem can be asked in form of complement. He can ask you to find complement of the given Boolean expression, right? Seventh problem can be asked in form of Venn diagram. Eighth type of problem can be asked like switching circuits, right? He can ask problems in form of switching circuit. Ninth type of problem, it can be asked. He can give you one statement. He can give you a problem in form of a statement
and by that statement you can draw the truth table and minimize the Boolean expressions, right? Now I will explain one by one. Minimization I have already covered. Let me start with the sum of product expression. So for example, see here, I am taking a simple Boolean expression ABC plus A bar BC plus ABC bar. That means, what is this ABC? ABC are the three variable: A, variable A, variable B, variable C. This is another variable, another term A bar BC. This is another term ABC bar. And what is the sign between A and B? This is product sign. What is the sign between B and C? Again, this is product sign. Similarly, this is one product term, this is another product term, this is another product term. Now when these three product term, when they will be added, it will be sum. It will be called as sum of product expression, sum of product. Now in this sum of product expression, this one, each particular term can be called as min term. This is called as min term. That means ABC is one min term, A bar BC is another min term, ABC bar is another min term. So that is the terminology by which we can discuss this sum of product expression. So SOP stands for sum of product. That means sum these products, ABC plus A bar BC plus ABC bar. Likewise, you can write any number of min terms and add together. Then this will be a sum of product expression. So in SOP, that means in sum of product form, each product term is known as min term. For example, if I ask you to write min term of decimal number 5, then how to write? So for decimal number 5, first of all, write the binary expression. What is the binary expression of 5? It is 101. How? Look here. Look here. 1, this is the least significant digit. This is the most significant digit, right? So this will be multiplied by 2 to the power 0, 2 to the power 1. This will be multiplied by 2 to the power 2. 1 into 2 to the power 0 plus 0 into 2 to the power 1 plus 1 into 2 to the power 2. That means 1 plus 4. That means 5. Right? I have discussed whole process in number system. So min term of 5 will be 5 in decimal can be written in binary like 101. Now what is the min term of 101? One term min term, it will be, see here, 101. 1 in SOP expression, 1 will be represented in uncomplemented form, and 0 will be represented in complemented form. That's the terminology. So write A for 0, write B bar and not the B, because this is 0. Again 1, that means write variable in uncomplemented form, means C. So A B bar C, A dot B bar dot C, it is the min term of any decimal number 5. Similarly, if I take another example, 1001, right? So decimal number 9 can be written in binary like 1001. So what is the min term of this 1001? That means what is the min term of 9? It will be written as A. Write 1 in uncomplemented form, 0 in complemented form. That means A, 0 means B bar, again 0 means write another variable C, and that C will be in complemented form. Again 1, that means 1 will be written as uncomplemented form. That means D, A dot B bar dot C bar dot D, this is the min term of 9. Similarly, you can write any number. Suppose this is 15, decimal number. What is the binary value of this 15? It will be 1111. So what is the min term of this? Min term of this will be A. 1 will be written in complemented form, 1 will be written in uncomplemented form, 0 will be written in complemented form. So A, B, C, D, all are 1, so that means no any complement. So A, B, C, D, this is the min term of 15. Likewise, we will write, suppose take another example, 4. 4 in decimal can be written as 100, right? This is the binary representation of 4. So this its min term will be 1 means uncomplemented, write A. 0 means complemented, write B bar and not the B, right? Again 0, that means write C bar and not the C. So A, B bar, C bar, this is the min term of 4. Likewise, I can write min terms. So 1 ke liye kya karna hai, variable ko as it is lena hai bina complement ki, aur 0 ke liye kya lena hai, variable ko complement karke lena hai.
So midterm of 5 will be 101. That means 1 means and complemented from 0 means complemented. 1 means A, 0 means B bar, 1 means C, right? So this is the midterm of 5 and 9. Midterm of 9, another example, midterm of 9 will be 1 A, B bar, C bar, D. That means 1, 0, 0, 1. 0 means complemented, 1 means uncomplemented, right? Now, for example, take this question. For this given truth table, this is the truth table which is, will be given in the question, right? So A, B are the variable, two variable, and Y is output. So these are the input combinations 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1. And these are the given output 1, 1, 0, 1. So now what I said earlier, in SOP format, output is logic 1. तो जहाँ जहाँ logic 1 होगा हमें वही वही combination लेना है sum of product के लिए, क्योंकि ये क्या बोल रहा है कि minimize expression लिखना है किस form के लिए, SOP के लिए लिखना है, right? तो जहाँ जहाँ 1 है वो combination आप उठा लेंगे और इनको SOP form में लिख के minimize कर देंगे, वही आपका answer हो जाएगा. That means कहाँ कहाँ 1 आ रहा है, देखो 0 0 के लिए 1 आ रहा है, right? एक 1 कहाँ पर आ रहा है, जहाँ पर input 0 0 है. एक तो 1 यहाँ पर आ रहा है 0 0 पे, दूसरा 1 0 1 पर आ रहा है, और तीसरा 1 कहाँ आ रहा है, 1 1 पे आ रहा है. तो 1 वाले सारे कॉम्बिनेशन आप उठा लेंगे और ऐड कर देंगे. तो देखो 0 0 इसका सम ऑफ प्रोडक्ट, इसका SOP क्या होगा, ए बार बी बार, अभी बताया, राइट? 0 मींस कॉम्प्लीमेंटेड, 1 मींस अनकॉम्प्लीमेंटेड. 0 1 का सम ऑफ प्रोडक्ट, 0 1 का SOP क्या होगा, ए बार बी. 0 1 का मिड टर्म क्या होगा, ए बार बी. 0 मींस कॉम्प्लीमेंटेड, 1 मींस अनकॉम्प्लीमेंटेड, प्लस 1 1 दैट मीन्स ए बी. इन तीनों को ऐड करेंगे. अब इसमें और इसमें कॉमन ले लेंगे, देखेंगे कॉमन क्या है, कॉमन क्या है, ए बार. ए बार ब्रैकेट में क्या बचेगा, बी बार प्लस बी, बी बार प्लस बी क्या हो गया, 1 हो गया. तो ए बार और प्लस ए बी, राइट? मिनिमाइज कर लेंगे ना इसको, आसान है. देखिए क्या आपने निकाला एक्सप्रेशन, ए बार बी बार प्लस ए बार बी प्लस ए बी, ये निकाला. तो ए बार इसमें से देखिए कॉमन क्या है, ए बार इज कॉमन, ब्रैकेट में बचा बी बार प्लस बी और प्लस ए बी. ए बार बी बार प्लस बी 1 हो गया और ये हो गया ए बी, राइट? नाउ अप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरम, ए बार प्लस ए इंटू ए बार प्लस बी. दैट मीन्स ये क्या आ जाएगा आपका, ए बार प्लस ए 1 हो गया और ये ए बार बचा क्या, ए बार प्लस बी, राइट? 1 इंटू दिस विल बी इक्वल टू ए बार प्लस बी. सो ए बार प्लस बी इज द minimize expression of this function which is given in form of truth table. So this is the answer, a bar plus b, right? Now another format in which he can give you the SOP form, he will give you the sum of product form in instead of table. He can also write like this. So this is the symbolic representation, sigma m, sigma m, see here. Sigma means summation, small m means min term. That is the, it is a symbolic representation. So that means, see here, 0 0 means this is 0, 0 1 means 1, 1 0 means 2, 1 1 means 3, right? Look here, truth table mein kya diya hota aapka, a b y, isme aapko 0 0 0 1 1 0 1 1 it was given, right? So 0 0 means decimal value 0, 0 1 means decimal value 1, 1 0 means decimal value 2, 1 1 means decimal value 3. So instead of giving this y was given, like output was given 1, is combination ke liye 1, iske liye 1 diya hua, iske liye kya 0, iske liye kya 1, it was given to you, right? So instead of giving this question in form of table, he can also write y is a function of two variable ab and this is the min term. It can be expressed min term, 1 kahan par hai, 0 par hai, aur ye wala 1 kahan par hai, 1 par hai, yani 0 comma 1, aur ye teesra 1 kahan par hai, ye 3 par hai. So this, he can give you this question in this form, like this symbolic representation. Sigma means summation, small m means min terms. So if he has given you like this, that means you have to write min terms
and add these. That means 0 0 means 0 0 means you will write A bar B bar. 1 means you will write A bar B, right? 3 means 1 1, that means you will write A B, right? तो देखिए ये वही चीज़ आ गई, right? जो हमने टेबल से उठा करके लिखा था. अब इसको आप जैसे यहाँ पे मिनिमाइज़ किया वैसे ही आप इसको यहाँ मिनिमाइज़ कर लेंगे और यहाँ पर भी आंसर क्या आ जाएगा, A बार प्लस B, right? So what I said, he can give you question either in form of table or in this form. This is the symbolic representation of sum of product expression. So sum of product means sigma m. तो जहाँ पर भी आप सिग्मा m देखेंगे उसको क्या समझेंगे, ये एस ओ पी फॉर्मेट में दिया हुआ है, राइट? एस ओ पी फॉर्म है ये. सो स्मॉल m मीन्स मिन टर्म, सिग्मा मीन्स समेशन, दैट मीन्स इट इज सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म. टेक दिस एग्जाम्पल, दिस इज फंक्शन ए बी इज गिवन एज सिग्मा m 0, 2, 3, राइट? वाट आर 0, 2, 3? दीज आर द मिन टर्म्स, राइट? 0 मीन्स 0, 0, 2 मीन्स 1, 0, दीज आर द बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ऑफ दीज नंबर्स. 3 का बाइनरी क्या होगा, 1, 1 होगा, राइट? सो नाउ मेक द समेशन ऑफ दीज थ्री टर्म्स, ए बार बी बार प्लस ए बी बार प्लस ए बी. दैट मीन्स टेक कॉमन इन दीज टू, वॉट इज अ कॉमन, बी बार इज कॉमन, बी बार कॉमन ले लेंगे क्या बचेगा, ए प्लस ए बार, राइट? ऐड कर दीजिए इसमें, क्या ऐड कर दीजिए इसमें, ऐड कर दीजिए आप ए बी. व्हेन यू ऐड ए बी एंड व्हेन यू टेक कॉमन ए, राइट, सॉरी ए बी बार ऐड कर देंगे, ऐड ए बी बार. इफ़ यू ऐड ए बी बार देन इट विल बी राइट, इट कैन बी रिटन एज ए. इन द रिमेनिंग टू टर्म इट कैन बी रिटन, व्हेन यू टेक कॉमन ए इट विल बी रिटन एज ए ब्रैकेट बी प्लस बी बार. सो ए प्लस ए बार 1, बी प्लस बी बार 1, सो दिस विल बिकम ए बार प्लस ए. और यू कैन ऑल्सो मिनिमाइज लाइक दिस, लुक हियर, बी बार टेक कॉमन, टेक बी बार कॉमन, इन ब्रैकेट यू राइट ए बार प्लस ए. इसमें इन दोनों में कॉमन क्या है, बी बार कॉमन है. टेक बी बार कॉमन, इन ब्रैकेट यू विल राइट ए प्लस ए बार, राइट? प्लस रिमेनिंग टर्म ए बी, ए प्लस ए बार 1 हो गया तो बी बार इंटू 1 मीन्स बी बार प्लस ए बी. नाउ ट्रीट दिस बी बार एज फर्स्ट वेरिएबल, ए एज सेकेंड वेरिएबल, बी एज थर्ड वेरिएबल. नाउ अप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरम विच आई हैव एक्सप्लेन अर्लियर. सो व्हेन यू अप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरम यू विल डिस्ट्रीब्यूट दिस वेरिएबल इन दीज टू, दैट मीन्स बी बार प्लस ए इन वन ब्रैकेट इंटू B bar plus B in another bracket, that means B bar plus A into B bar plus B is 1. So this B bar plus B will become 1 and B bar plus A is the remaining, that is the answer, right? So like this you will minimize, so B bar plus A is the answer. So this B bar plus A, can you minimize this further? Answer is no. So this is the minimal expression, this is the minimal expression, right? And this whole expression, this is the canonical form in which all variables are present. That is a standard form. इसको minimize करेंगे तो ये आ रहा है. So b bar plus a is the minimal form, and this is the standard form, which is known as canonical form. So take another example. If I write, if it is given, suppose any boolean function is given at a plus a bar b. तो इसको minimize करने के बाद क्या आएगा आपको? A plus b मिलेगा. तो a प्लस बी क्या होगा, मिनिमाइज करने के बाद जो फॉर्म आया वो क्या है, मिनिमल फॉर्म है. मिनिमल फॉर्म मीन्स द फॉर्म विच कैन नॉट बी मिनिमाइज फर्दर, और जिससे मिनिमाइज किया है आपने दैट इज द कैनोनिकल फॉर्म, राइट? तो सिमिलरली टेक दिस एग्जांपल, ए बी प्लस बी बार सी. सो ए बी प्लस बी बार इज मिनिमल एक्सप्रेशन. सो ए बी इंटू 1, 1 मीन्स सी प्लस सी बार. Can you write in place of 1 C plus C bar? Yes, I can write. So AB in place of 1 write C plus C bar plus B bar C. And again this is 1. So in place of 1 write A plus C bar. Okay. See, this is a 3 variable function. Variable A, B and C. AB aa gaya lekin teesra variable C nahi aaya. To dot 1 hai. To 1 ki jagah humne kya likha? C plus C bar likha. B aur C aa gaya, A nahi aaya, right? So that means in place of 1 you will write A plus A bar. That means we are expanding this form. So
AB C plus C bar plus B bar C in bracket A plus C bar. Multiply this, you will get this whole term. So this whole term is called canonical form or standard form, and this minimized form, this is the minimal form, right? अब अगर इसको इस पूरे टर्म को, ये जो टर्म्स आप लेके देख रहे हैं, इस पूरी फॉर्म को अगर मिनिमाइज करेंगे, उल्टा करेंगे, तो वापस मिनिमम मिनिमाइज एक्सप्रेशन पे पहुंच जाएंगे ना, ए बी प्लस बी बार सी पे पहुंच जाएंगे ना. सो दिस मिनिमाइज फॉर्म इज नॉन एज मिनिमल, एंड दिस होल कंप्लीट एक्सप्रेशन इज नॉन एज कैनोनिकल और स्टैंडर्ड फॉर्म, राइट. सो दिस वॉज सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म इन विच ईच एंड एवरी मेन टर्म इज एडेड टू ऑब्टेन सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म. नाउ we will discuss product of sum form, right? So product of sum means, look at this expression, as the name suggests, product of sum. That means ye jo sum term hai, iska humne kya kiya hai, inka humne product liya hua. See this, a plus b plus c, ye ek term hai, right? A plus b bar plus c, ye dusra term hai. A bar plus b plus c, this is another term. Now when you multiply, when you make product of these three terms, right, it will be in product of sum form, right? So likewise, he can add so many, he can write so many terms in product, right? You understand the difference between product of sum and sum of product? Sum of product means this expression, that means product ka sum, this is sum of product form. Product of sum means sum ka प्रोडक्ट्स. देखिए, एक सम टर्म ये, दूसरा सम टर्म ये, तीसरा सम टर्म ये, सबको आपने प्रोडक्ट कर दिया तो क्या बनेगा? प्रोडक्ट ऑफ सम फॉर्म, राइट. नाउ ईच एंड एवरी टर्म इज नोन एज मैक्स टर्म, इट विल बी नोन एज मैक्स टर्म, राइट. दैट इज द टर्मिनोलॉजी. प्रोडक्ट ऑफ सम में जो एक्सप्रेशन आप लिखेंगे, दैट विल बी इन फॉर्म ऑफ मैक्स टर्म, राइट. सम ऑफ प्रोडक्ट में जो टर्म लिखेंगे वो that will be called as min term. So now if I ask you to write min term of any decimal number 5, how to write? तो देखिए, बिल्कुल उल्टा करेंगे. सम ऑफ प्रोडक्ट में क्या करते थे, वन के लिए वेरिएबल को एज इट इज लेते थे, कंप्लीमेंट नहीं करते थे, और जीरो के लिए क्या करते थे, वेरिएबल को कंप्लीमेंट करते थे. लेकिन इसमें उल्टा करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ सम में क्या करेंगे, वन को कंप्लीमेंटेड फॉर्म में लेंगे और जीरो को अनकम्प्लीमेंटेड फॉर्म में. दैट मीन्स 101, ये 5 जो है इसका बाइनरी रिप्रेजेंटेशन क्या होगा, 101 होगा. इसको अगर आप मैक्स टर्म में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, 1 मीन्स कम्प्लीमेंटेड फॉर्म, 1 मीन्स ए बार, 0 मीन्स बी, बी इज अनकम्प्लीमेंटेड, अगेन 1, दैट मीन्स सी बार. सो 5 को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको 3 वेरिएबल चाहिए, ए बी सी, राइट. ए बार प्लस बी प्लस सी बार, राइट. ओके, सो सम ऑफ प्रोडक्ट में साइन क्या आता था, बीच में डॉट आता था, मल्टीप्लिकेशन साइन आता था. और प्रोडक्ट ऑफ सम में बीच में क्या साइन मिलेगा, बीच में क्या साइन आएगा, बीच में साइन आएगा प्लस का, राइट. तो दिस इज प्रोडक्ट ऑफ सम, राइट. सो दिस इज वन मैक्स टर्म. सिमिलरली इफ यू वॉन्ट टू राइट मैक्स टर्म ऑफ 9 के लिए क्या लिखेंगे, 1001, दैट मीन्स इट विल बी रिटन एज ए बार प्लस बी प्लस सी प्लस डी बार. So this is another max term. That means 1 means complemented, 0 means uncomplemented, right? Likewise you will write max term. अब एक problem discuss करते हैं. ये जैसे एक truth table given है आपको, इसमें आपको you have to determine the minimized product of some expression. ये पूछा हुआ है, और ये table आपको given है. This table is given to you in the question, this table. This whole table is given to you in the question, right? A, B are the input, Y is the output. तो देखो यहाँ पे 0, 0 के लिए क्या दे रहा है, 1 दे रहा है output. 0, 1 पे output 0 दे रहा है, 1, 0 output 1 दे रहा है, 1, 1 पे output 0 दे रहा है, right? तो देखिए, मैंने क्या बोला, product of sum form is used when output is logic 0, right? जब भी output 0 होगा, right? Then उसके लिए आपको क्या इस्तेमाल करना है, प्रोडक्ट ऑफ सम एक्सप्रेशन यूज़ करना है, राइट. बोल भी रहा है आपको, प्रोडक्ट ऑफ सम आपको निकालना है एक्सप्रेशन.
तो देखिए सबसे पहले प्रोडक्ट ऑफ सम में अगर मिनिमाइजेशन करना है तो किसको पकड़ेंगे, वन को पकड़ेंगे जीरो को, यू विल फर्स्ट ऑफ ऑल कैच दीज जीरोस, राइट। तो देखो जीरो कहाँ कहाँ पर आ रहा है, जीरो एक तो यहाँ पर आ रहा है और दूसरा जीरो ये कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। इस जीरो के लिए देखिए, ये जीरो के लिए इनपुट क्या है, ए प्लस बी बार, मैक्सिमम क्या होगा जीरो वन का, ए प्लस बी बार। इसके लिए मैक्सिमम क्या होगा, ए बार प्लस बी बार, राइट। तो यहाँ पे ये क्या हो गया, अब इन दोनों को प्रोडक्ट ऑफ सम में लिख लीजिए, ए प्लस बी बार, राइट। और दूसरा जीरो के लिए क्या है, वन वन, दैट मीन्स ए बार प्लस बी बार, दोनों को मल्टीप्लाई करिए आपको बी बार मिल जाएगा। दिस इज बी बार, दिस बी बार इज आंसर। देखिए ये एक्सप्रेशन क्या मिला आपको, वाई इज ए प्लस बी बार इंटू ए बार प्लस बी बार, दैट मीन्स मल्टीप्लाई दिस ए बार प्लस ए बी बार प्लस बी बार ए बार प्लस बी बार इंटू बी बार, ए बार ये ज़ीरो हो गया, ए बी बार प्लस बी बार ए बार और बी बार इंटू बी बार, दिस अगेन दिस इज बी बार। वट इज़ अ कॉमन इन ऑल दिस थ्री टर्म, बी बार इज कॉमन, सो ए प्लस ए बार प्लस वन, वन प्लस एनीथिंग, आई टोल्ड यू इट इज़ वन ओनली, सो बी बार इंटू वन, वट इज़ आंसर, बी बार इज आंसर, राइट। यू अंडरस्टैंड दिस मिनिमाइजेशन, ओके। और डायरेक्टली इफ यू वॉन्ट टू राइट विदाउट सॉल्विंग, देन ऑल्सो यू कैन राइट, सी ए प्लस बी बार इंटू ए बार प्लस बी बार, बी बार बी बार, डायरेक्ट एक्सप्रेशन अप्लाई फॉर डायरेक्टली राइट एक्सप्रेशन, इफ यू वॉन्ट टू राइट डायरेक्टली अप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन थ्योरम, बी बार इंटू बी बार, राइट, एंड प्लस इन दोनों का मल्टीप्लाई करिए और इसको इन दोनों का करिए, यानी कि ए इंटू ए बार, दैट मीन्स ए इंटू ए बार इट बिकम जीरो एंड रिमेनिंग इज बी बार, दिस इज आंसर। सो यू आर नॉट एक्सपर्ट, सो आई वुड सजेस्ट यू दैट यू विल गो स्टेप बाय स्टेप, राइट, लाइक दिस यू टेक कॉमन एंड मिनिमाइज ग्रेजुअली, राइट। सो बी बार इज आंसर। सिमिलरली नाउ दिस प्रोडक्ट ऑफ सम एक्सप्रेशन इट कैन be given in another format, that means in symbolic representation he will write output y, which is function of two variable a and b, is equal to pi capital M. Pi stands for product of sum, this is symbol which is used for PUS expression, product of sum expression, pi capital M in bracket 1, 3. So 1, 3, what are these 1 and 3? This 1 and 3 is max term, this 1 and 3 is max term, that means 1 पर आपको आउटपुट क्या मिल रहा है, 0 मिल रहा है, और 3 पर आउटपुट क्या मिल रहा है, ये आपको 0 मिल रहा है, राइट। तो ये जो है पाई एम 13, दिस इज पाई एम 13, दिस इज द अनदर सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस होल टेबल। अगर ये टेबल नहीं देगा तो इस फॉर्म में आपको क्वेश्चन दे देगा। पाई एम 13 मीन्स आपको क्या क्या लेना है, 1 के लिए मैक्स टर्म लेना है, यानी कि ए प्लस बी बार लेना है, और 3 के लिए मैक्स टर्म लेना है, दैट मीन्स ए बार प्लस बी बार लेना है, राइट। तो इसको देखकर भी आप ये एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, राइट, एम आई क्लियर और नॉट। पाई एम 13 मीन्स कौन कौन सा मैक्स टर्म, एक पहला वाला, दूसरा तीसरा वाला, इन दो पर आपको क्या मिल रहा है, 0 मिल रहा है, दैट इज़ द मीनिंग फॉर PUS एक्सप्रेशन। तो वो आपको एक टेबल ना देख करके इस फॉर्म में भी न्यूमेरिकल दे सकता है, राइट। तो अगेन व्हेन यू विल राइट प्रोडक्ट ऑफ सम एक्सप्रेशन you will get this line, and when you minimize this you will get this b bar as answer, right. So now the same problem, if I ask you to solve it, so SOP expression, then SOP expression take y as 1, right. Agar isi problem ko agar aapko SOP se karna hai to aap kya karenge, fir combination kiska lenge, 0 ka hai 1 ka। SOP के लिए मैंने बताया आपको क्या लेना है, आपको लॉजिक 1 लेना है, राइट। 1 के करस्पॉन्डिंग आपको मिन टर्म्स लेने हैं, दैट मीन्स 1 कहाँ कहाँ पर है, एक तो 1 इस यहाँ पर है, एक 1 कहाँ पर है, एक यहाँ पर है। तो 1 के करस्पॉन्डिंग जो मिन टर्म होगा क्या होगा, ए बार बी बार, और इस 1 के करस्पॉन्डिंग मिन टर्म क्या होगा, ए इंटू बी बार, राइट।
तो देखिए यहाँ पे ए बार बी बार, एक ये लिखा है और दूसरा ए बी बार लिखा है। दोनों में कॉमन क्या है, बी बार कॉमन है। ब्रैकेट में क्या बचा, बी बार सॉरी ए प्लस ए बार। मिनिमाइज होकर क्या आ गया, बी बार आ गया। देखिए वही आंसर आ गया, सेम आंसर। सो दैट मीन्स ये जो मिन टर्म बचा, मिन टर्म क्या है, ज़ीरो और टू। ये देखिए ज़ीरो और ये टू, ये आपके मिन टर्म्स हैं, राइट। सो आइदर यू पोस फॉर्म और आई मीन आइदर यूज पोस और यू यूज एस ओ पी, सम ऑफ प्रोडक्ट और प्रोडक्ट ऑफ सम, यू विल अल्टीमेटली गेट द सेम आंसर। सो सिग्मा एम ज़ीरो टू इट्स अ मिन टर्म, दो मिन टर्म है तो बाकी बचा क्या होगा, ये आपके मैक्स टर्म है, राइट। सो ज़ीरो ज़ीरो दैट मीन्स वन एंड थ्री, दिज आर द मैक्स टर्म। एंड वन वन, जहाँ पर वन बना रहा है वो क्या है, ज़ीरो और टू पर वन बना रहा है, दिस इज़ दी मेन टर्म्स। सो सिग्मा एम ज़ीरो टू, राइट, दिस इज द मेन टर्म। एंड वन एंड थ्री दे आर द मैक्स टर्म। ज़ीरो टू पर क्या मिल रहा है, आपको वन वन मिल रहा है, और इसके करस्पॉन्डिंग क्या लिखेंगे, हम सम ऑफ प्रोडक्ट लिखेंगे। इसी तरह से वन और थ्री पर क्या मिल रहा है, ज़ीरो ज़ीरो मिल रहा है, विच इज़ गिवन इन द टेबल। दोनों का आंसर क्या है, बी बार है। सो दैट मीन्स दिस इज इक्वल टू दिस इक्वल टू बी बार, दिस इज द आंसर, राइट। अब देखिए ड्यूअल, किसी एक्सप्रेशन का ड्यूअल लिखना है, तो ड्यूअल का कॉन्सेप्ट देखते हैं क्या। ड्यूअल एक्सप्रेशन विल कन्वर्ट पॉजिटिव लॉजिक इनटू नेगेटिव लॉजिक और नेगेटिव लॉजिक इनटू पॉजिटिव लॉजिक। पॉजिटिव लॉजिक का मतलब होता है लॉजिक ज़ीरो मीन्स ज़ीरो वोल्ट, लॉजिक वन मीन्स प्लस फाइव वोल्ट, राइट, ओके। और यू कैन ऑल्सो अंडरस्टैंड दिस, लॉजिक ज़ीरो मीन्स माइनस फाइव वोल्ट और लॉजिक वन मीन्स ज़ीरो वोल्ट, राइट। प्लीज डू नॉट सी दिस लाइन, दिस इज प्रिंटिंग एरर, दीज आर दी स्ट्रे मार्क्स, प्लीज डू नॉट पे अटेंशन ऑन दीज मार्क्स। सो लॉजिक पॉजिटिव लॉजिक मीन्स लॉजिक ज़ीरो ज़ीरो वोल्ट, लॉजिक वन मीन्स प्लस फाइव वोल्ट। एंड डिजिटल सर्किट व्हेन यू गो फॉर डिजाइनिंग यू विल हैव टू फॉलो दीज लॉजिक लेवल्स। सो आइदर टेक दिस और टेक दिस, बोथ आर पॉजिटिव लॉजिक। नेगेटिव लॉजिक का मतलब क्या है, लॉजिक वन को जीरो वोल्ट से शो करना है, लॉजिक ज़ीरो को प्लस फाइव वोल्ट से शो करना है, राइट। अब देखिए ड्यूअल में क्या है, बड़ा आसान है, इसमें कुछ नहीं करना है। ड्यूअल मीन्स ड्यूअल इज नथिंग बट राइटिंग द नेगेटिव लॉजिक। देखिए इसमें क्या है, तीन स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। एंड को और में कन्वर्ट कर देना है, यानी कि ये जो डॉट है इसको प्लस साइन में कन्वर्ट कर देना है, या फिर प्लस साइन को डॉट में कन्वर्ट कर देना है, राइट। वन को जीरो में कन्वर्ट कर देना है, जीरो को वन में कन्वर्ट कर देना है, दूसरा स्टेप। तीसरा स्टेप, वेरिएबल को एज इट इज़ रखना है। दिस थर्ड पॉइंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए एग्जाम्पल देखते हैं, ड्यूअल एक्सप्रेशन आपको ये कोई फंक्शन दिया हुआ ए बी सी प्लस ए बार बी सी प्लस ए बी सी बार, इसको आपको ड्यूअल लिखने को कहा जा रहा है। तो देखिए क्या करेंगे, क्या बताया मैंने, डॉट को प्लस में कर दो चेंज, प्लस को डॉट में चेंज कर दो। दैट मीन्स ए और बी के बीच क्या है, डॉट है, बी और सी के बीच क्या है, डॉट है, राइट। तो ए प्लस बी प्लस सी, राइट, ए प्लस बी प्लस सी, ये प्लस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, डॉट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये वाला प्लस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, डॉट में कन्वर्ट हो जाएगा, राइट। वेरिएबल हमेशा एज इट इज़ रहेगा, ए है तो ए ही रहेगा, बी है तो बी ही रहेगा, सी है तो सी ही रहेगा, ए बार है तो ए बार ही रहेगा, राइट। इसको ए नहीं कर देना है। वेरिएबल आइडेंटिटी विल रिमेन सेम, इट विल नॉट चेंज, दैट इज द मीनिंग ऑफ ड्यूअल। सो ए बी सी दैट मीन्स ए प्लस बी प्लस सी, डॉट की जगह प्लस, प्लस की जगह डॉट, राइट। ए बार बी सी दैट मीन्स ए बार प्लस बी प्लस सी, प्लस मीन्स अगेन डॉट, ए बी सी बार, ए प्लस बी प्लस सी बार, राइट। तो अगर ये जो ये इसका ड्यूअल आ गया, दिस इज द आंसर, राइट। अब इस ड्यूअल का ड्यूअल ले लेंगे तो वापस से वही फंक्शन आ जाएगा, आएगा कि नहीं, राइट। क्योंकि फिर से आप क्या करोगे, प्लस को डॉट में करोगे कन्वर्ट, और डॉट को प्लस में कन्वर्ट करोगे, राइट। वन की जगह जीरो करोगे, जीरो की वन करोगे, वैल्यू एज इट इज लिखोगे, दैट मीन्स अगेन यू विल रिटर्न टू द सेम एक्सप्रेशन। सो फॉर एनी लॉजिक एक्सप्रेशन इफ टू टाइम्स ड्यूअल इज यूज्ड देन इट रिजल्ट्स इन द सेम एक्सप्रेशन। सो दिस इज अ वेरी सिंपल। आफ्टर ड्यूअल लेट मी कम फॉर द कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट मीन्स तीसरा पॉइंट थोड़ा सा आपको चेंज कर देना है, एंड की जगह और करना है। ये तो बिल्कुल वही है ड्यूअल वाला, पहला पॉइंट सेम है, यानी डॉट की जगह प्लस करना है, प्लस की जगह डॉट करना है, राइट। सेकेंड पॉइंट इज अगेन सेम, वन की जगह ज़ीरो लिखना है, ज़ीरो की जगह वन लिखना है। तीसरा पॉइंट देखिए चेंज करना है, वेरिएबल को कॉम्प्लीमेंट भी करना है, राइट।
For example, take this y is equal to abc bar plus a bar bc plus abc, right? Iska complement karenge. Complement means bar. So when you apply bar here, to aapko kya milega? abc bar ke liye kya milega? a bar plus b bar plus c. Plus ki jagah ye dot ho jayega. Is wale plus ye dot ho jayega, right? a bar bc ki jagah kya ho jayega? a plus b bar plus c bar. और ए बी सी के लिए क्या हो जाएगा? ए बार प्लस बी बार प्लस प्लस सी बार. देख लेते हैं एक बार इसको क्या है. वाई इज इक्वल टू ए बी सी बार प्लस ए बार बी सी प्लस ए बी सी. इसका अगर कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो दैट मीन्स ए बी सी बार प्लस ए बार बी सी प्लस ए बी सी, राइट? कॉम्प्लीमेंट मीन्स होल का बार, राइट? अब देखिए प्लस को डॉट में कन्वर्ट करना है, प्लस को डॉट में कन्वर्ट करना है, वन को जीरो, जीरो को वन, और वेरिएबल को कम्प्लीमेंट करना, राइट? यानी कि ए है तो ए बार कर देना है, ए बार है तो ए कर देना है, बी है तो बी बार कर देना है, बी बार है तो बी कर देना है, सी है तो सी बार कर देना है, सी बार है तो सी कर देना, राइट? अब देखिए ये कम्प्लीमेंट है, दैट मीन्स ए बी सी बार उसका बार डॉट होल बार, राइट? ए बार बी सी होल बार, अगेन प्लस को डॉट में कन्वर्ट करेंगे, ए बी सी होल बार, राइट? डी मॉर्गन्स थ्योरम, ब्रेक द लॉन, हाँ, ब्रेक द लाइन एंड चेंज द साइन, दैट मीन्स एक ये टर्म हो गया, दूसरा टर्म ये, तीसरा टर्म ये, दैट मीन्स ए बार प्लस बी प्लस सी. सी डबल बार होगा ना, देखो, राइट? एक बार पहले से, एक बार ये, सो सी डबल बार, ए डबल बार प्लस बी बार प्लस सी बार, राइट? डॉट ए बार प्लस बी बार प्लस सी बार. यूज डी मॉर्गन्स थ्योरम, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन, ब्रेक द लाइन चेंज द साइन. ए बार प्लस बी प्लस ये वाला बार इस बार को कैंसिल कर देगा, ये कॉम्प्लीमेंट इस कॉम्प्लीमेंट को कैंसिल कर देगा, बचेगा क्या? सी बचेगा, राइट? कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट मीन्स ओरिजिनल नंबर, ओरिजिनल वेरिएबल, राइट? डॉट ए डबल बार मीन्स ये बार इसको कैंसिल कर देगा, बचेगा क्या? ए बी बार प्लस सी बार डॉट ए बार प्लस बी बार प्लस सी बार, राइट? दिस इज द आंसर. ये कॉम्प्लीमेंट हो गया किसका? इस एक्सप्रेशन का. अब अगर फिर से इसको कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो वापस से वहीं पहुंच जाएंगे, राइट? सो दिस इज द आंसर. नाउ स्विचिंग सर्किट, स्विचिंग सर्किट, फ्यू मोर मिनट्स प्लीज, हैव पेशेंस. सो ये देखिए एक लॉजिक सर्किट है, सिंपल सा. स्विचिंग सर्किट के फॉर्म में भी प्रॉब्लम आपको पूछा जा सकता है. यहाँ पर आपने अप्लाई वोल्टेज अप्लाई किया है, ये एक स्विच लगा हुआ है ए, राइट? यहाँ आपने एक बल्ब कनेक्ट कर रखा है, इस पॉइंट से आपने आउटपुट लिया है, वाई इज आउटपुट. तो देखिए जब ये स्विच क्लोज होगा, दैट मीन्स व्हेन ए इज वन, तो करंट इस पूरे सर्किट में पास करेगी, राइट? बल्ब ऑन हो जाएगा, यानी वन, लॉजिक वन. जब ये स्विच ओपन होगा, यानी जब ये ए ज़ीरो होगा, राइट? तो क्या होगा? क्या कोई करंट इस बल्ब में पास करेगी? कोई करंट पास नहीं करेगी, दैट मीन्स बल्ब ऑफ हो जाएगा. सो हियर इसका छोटा सा टेबल आप बना सकते हैं, ए इज इनपुट, वाई इज आउटपुट. व्हेन स्विच इज, व्हेन ए इज ज़ीरो, ए इज ज़ीरो मीन्स व्हेन स्विच इज ओपन. जब स्विच ओपन है, बल्ब में कोई करंट नहीं है, ऑफ हो जाएगा, यानी आउटपुट इज ज़ीरो, लॉजिक ज़ीरो. व्हेन ए इज वन, दैट मीन्स व्हेन दिस स्विच इज क्लोज्ड, दैट मीन्स करंट फ्लो हो रही है बल्ब में, बल्ब ऑन हो रहा है. When A is one, switch is closed, bulb is on, that means output is one, logic one. One means on, zero means off. Output barabar input, right? That means Y is equal to A. So this is acting like a buffer. That means whatever is at the input, the same will be retained at our output. Whatever is at the input, the same will be obtained at the output. And this is the quality of a buffer. So basically this circuit is nothing but, it's acting like a buffer, okay? दूसरा एग्जांपल देखिए, आपने स्विच को सीरीज में ना कनेक्ट करके इस तरह से पैरेलल में कनेक्ट कर रखा है. तो देखिए V इज अ वोल्टेज, अप्लाइड वोल्टेज एट द इनपुट, Y इज आउटपुट, राइट? तो जब ये स्विच ओपन है, यानी जब ये ज़ीरो है, व्हेन A इज ज़ीरो, जब स्विच ओपन है तो सारा का सारा करंट का बल्ब के थ्रू पास होगा, क्योंकि स्विच क्या है, स्विच आपका ओपन है, A इज ज़ीरो, तो आउटपुट ये बल्ब में सारा का सारा करंट पास कर रहा है, यानी बल्ब इज ऑन, यानी y is 1. So when A is 0, that means when switch is open, output is 1, that means bulb is on.
When switch is on, that means A is 1. When A is 1, that means when switch is closed. In that case, all the current will pass through the switch only, and it will not follow the high resistance path through the bulb. Right? That means when the switch is closed, that means when A is 1, no current will pass in the bulb and bulb will off. That means output is 0. So that means this, can you see 0 ka 1, 1 ka 0, ye kya hai? Ye aage complement, right? Complement, okay? 0 ka 1, 1 ka 0, this is the inverter, complement, not gate, okay? Teesra example dekhte hain. Do aapne switch laga rakhe hai series mein. Input pe applied voltage hai, output pe kya hai? Bulb hai, right? A, B are the input, Y is the output. जब दोनों के दोनों स्विच ओपन है, दोनों के स्विच ओपन है, तो क्या बल्ब में कोई करंट जा रही है? नहीं जा रही है. दैट मीन्स आउटपुट इज जीरो, क्योंकि बल्ब क्या है? ऑफ है. तब दोनों में से कोई एक स्विच अगर ओपन है, या तो ए ओपन है या बी ओपन हो, तो भी क्या बल्ब में कोई करंट जाएगा? कोई करंट नहीं जाएगा. तो क्या बल्ब ऑन होगा? नहीं होगा, यानी कि ऑफ होगा, यानी कि जीरो. सो आइदर 0 1 और 1 0, बल्ब विल बी ऑफ. और बोथ आर जीरो, बोथ आर ऑफ, बोथ आर ओपन, दैट मीन्स बल्ब विल बी ऑफ. बल्ब ऑन कब होगा? जब दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे? स्विच. दोनों स्विच जब क्लोज हो जाएंगे, दोनों वन वन हो जाएंगे, तो सारा करंट बल्ब में पास करेगा, बल्ब आपका ऑन हो जाएगा. वन वन के लिए क्या होगा? फिर वन होगा, यानी वाई इज इक्वल टू ए इंटू बी. ये क्या है? दिस इज माई एंड गेट, राइट? सो फॉर एंड गेट, इफ एनी इनपुट इज जीरो, आउटपुट इज जीरो. लुक हियर, एंड दिस इज द पिक्टोरियल and practical application of that AND gate. Is that clear? Right? चौथा example देखते हैं. अब आपने दोनों switch को parallel में लगा रखा है. Parallel में देखिए, A, B, ये दो switch हैं. जब दोनों के दोनों switch आपके open हैं, यानी A भी 0 है, B भी 0 है, तो क्या इस bulb में कोई current जाएगा? Definitely, सारा का सारा current इस bulb में pass होगा. That means bulb will be on. तो 0-0 के लिए bulb क्या है? On हो गया. इसी तरह से अगर एक ए स्विच आपका ओपन है और बी आपका क्लोज है, राइट, तो भी क्या सारा का सारा करंट इस बल्ब में जाएगा? राइट, क्योंकि एक स्विच आपका ओपन है तो इस पाथ में कोई करंट नहीं जाएगा. फिर करंट कौन सा पाथ लेगा? इस बल्ब के थ्रू करंट पास होगा, तो दैट मीन्स बल्ब विल बी ऑन. इसी तरह से 1-0 के लिए भी क्या आएगा? बल्ब ऑन हो जाएगा. लेकिन जब दोनों के दोनों स्विच क्लोज होंगे, दोनों के दोनों के स्विच क्लोज हो, यानी ए बी 1, वी बी 1, दोनों 1 है, तो फिर सारा का सारा करंट स्विच के थ्रू पास हो जाएगा, एंड करंट विल नॉट गो थ्रू द हायर रेजिस्टेंस पाथ ऑफ दिस बल्ब. तो सारा का सारा करंट फिर यहाँ से पास हो जाएगा, क्योंकि दोनों स्विच आपके क्लोज हैं, तो फिर बल्ब में कोई करंट नहीं जाएगा, यानी बल्ब क्या हो जाएगा? ऑफ हो जाएगा, यानी कि 1-1 के लिए 0 हो जाएगा. तो ये क्या है? दिस इज माई नैंड गेट, राइट? वॉट इज द स्पेशलिटी ऑफ माई नैंड गेट? दैट मीन्स वेन ऑल द इनपुट आर 1, देन आउटपुट इज 0. दिस इज माई नैंड गेट. अपोजिट टू एंड इज नैंड, राइट? अच्छा, देखो, आई हैव कनेक्टेड टू स्विचेज हियर, ए एंड बी, राइट? इनपुट पे आपने अप्लाइड वोल्टेज किया, यहाँ पर आपने बल्ब लगाया, वाई इज आउटपुट, ओके? व्हेन बोथ स्विच आर ओपन, यानी ए भी ओपन है, बी भी ओपन है, यानी ए भी 0, बी भी 0, तो क्या इस बल्ब में कोई करंट जाएगा? नहीं. आंसर इज नो. दैट मीन्स बल्ब विल बी ऑफ, यानी 0-0 के लिए बल्ब इज ऑफ. लॉजिक 0. दोनों में से कोई भी एक स्विच, दोनों में से कोई भी एक स्विच ऑन है, सपोज बी इज ऑन, दैट मीन्स बी इज क्लोज, तो ये करंट इस पाथ के थ्रू इस बल्ब में फ्लो करेगा, राइट? यानी बल्ब ऑन हो जाएगा. तो 0-1 के लिए भी बल्ब ऑन होगा, 1-0 के लिए भी बल्ब ऑन होगा, यानी कि ऑन होगा, राइट? दोनों के दोनों स्विच ऑन हैं, दोनों के दोनों स्विच क्लोज हैं, तो कुछ करंट यहाँ जाएगा, आधा करंट यहाँ से जाएगा, आधा यहाँ से जाएगा. फाइनली करंट विल पास इन द बल्ब एंड बल्ब विल बी ऑन. दैट मीन्स व्हेन ए इज 1, बी इज 1, अगेन बल्ब इज 1. सो इफ एनी इनपुट इज 1, आउटपुट इज 1, दैट मीन्स दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ OR गेट, राइट? सो सिमिलरली यू कैन मेक सो मैनी कनेक्शंस लाइक दिस, ओके? स्टेटमेंट सी हियर. Another type of question he can ask you, a logic circuit has 3 input, A, B and C. In form of statement he can ask you the question. एक logic circuit आपको दिया हुआ है, इसमें 3 आपके inputs हैं A, B and C. Output इसका Y है. And he is saying that Y is logic 1 for all the following combination. That means
Case 1, when A and C are true. That means when A and C are true, bias AC. When B and C are false, that means false means bar. Then Y is B bar C bar. Third condition, when A, B, C are true, that means Y is equal to A, B, C. And when A, B and C are false, that means Y is equal to A bar, B bar, C bar, right? In all these four cases, output is logic 1, right? So, these are basically min terms, right? So, true means 1, false means 0. So, Y is equal to 1 ke liye kya lenge aap? Logic 1 hai, maine aapko bataya, logic 1 ke liye aap hamesha SOP form lenge, na ki POS, sum of product. So, Y is equal to 1 ke liye SOP liya jayega and not the POS. So, SOP ke liye aap sare terms ko add kar denge. Dekhiye, ye aapko language di jayegi, aapko samajhna hai isko. A and C are true, that means aapko true ka matlab variable ko uncomplemented form mein lena, yani ki A aur C lena, A bar C bar nahi karna. B और C are false. False means आपको complemented form में लेना है, यानी कि B bar C bar करना है. False का मतलब complement. B is false and C is false. That means B bar and C bar. So Y is equal to B bar C bar. Similarly, A B C are true. That means take A B C in uncomplemented form, like Y is equal to A B C. Similarly, A B C are false. That means false means complemented form में आपको लेना है. Y is equal to A bar B bar C bar. Right? अब इन चारों टर्म्स को आप SOP फॉर्म में लिखने के ऐड कर लेंगे, यानी Y is equal to AC plus B bar C bar plus ABC plus A bar dot B bar dot C bar. इसको इसमें देखिए, कॉमन ले लीजिए, AC कॉमन ले लीजिए, AC कॉमन ले लेंगे, इसमें इसमें B bar C bar कॉमन ले लेंगे.